एंड सो हे गाइस, आई एम प्रिंस। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल प्रिंस टॉक क्लब। तो दोस्तों, आप लोग कैसे हो? उम्मीद करता हूँ आप अच्छे होंगे और आपके पेट्स भी हेल्दी होंगे। पीछे देख सकते हो, ये मेरा मिट्टू है जो कि बहुत ही काफ़ी ज़्यादा बड़ा हो चुका है। इसकी भी वीडियो मैं जल्द लाऊंगा। ये बोलता भी है थोड़ा थोड़ा। दोस्तों, मैं आज आप सभी के लिए लाया हूँ, देख सकते हो ये अभी बोलने लगा। अब ये नाम भी पुकारता है, थोड़ा थोड़ा मिट्टू बोलता है। और माय फ्रेंड, आज मैं आप सभी के लिए लाया हूँ एक इंडियन स्पिट्स पपी। ये पपी 3 मंथ का है और ये मेल है शायद। हाँ, मेल ही है ये इंडियन स्पिट। वैसे कोई घबराने वाली बात नहीं है। डिस्क्रिप्शन में ऑनर का डायरेक्टली कॉन्टैक्ट नंबर दिया हुआ है। आप लोग उनसे जाके पूरा क्लियर कर सकते हो क्या है, कैसे है और क्या है। और ये शायद मुजफ्फरपुर के कुछ बीच में जगह है, तुर्की नाम का कोई लोकेशन ऑनर ने मुझे बताया है। वहीं पे ये अवेलेबल है। अगर आप लोग वहाँ जा सकते हो तो वो दे देंगे। और 2900 मुझे बताया गया है प्राइस, और कुछ निगोशिएशन इसमें शायद हो सकता है अगर आप लोग कोशिश करेंगे। और अभी समय क्या है, गर्मी का समय है। आप लोग देखने से क्वालिटी उतना डल लगेगा क्योंकि बाल थोड़े झड़ चुके हैं पपी के। और अभी गर्मी का टाइम है, बाल सीजन वाइज झड़ता ही है, अभी झड़ रहा है। और पपी का ठीक ही है, पपी लिए उतनी अच्छी क्वालिटी नहीं है। 2900 रेट है, और आप लोग कोशिश करवाओगे निगोशिएशन का तो हो जाएगा। तो माय फ्रेंड, अभी आप लोग का ज़्यादा टाइम वेस्ट मत करते, पहले आप लोग वीडियो देख। इधर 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 वीडियो करे छी कि वीडियो कॉल वीडियो तू दौड़ हम करे छी। स्टेशन के लिए याद है तो एंड आई होप गाइज कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आए तो प्लीज़ एक लाइक करना और सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लेना ऐसी डॉग रिलेटेड वीडियो देखने के लिए। और कोई भी प्रॉब्लम हो तो कमेंट करना। और मेरा व्हाट्सअप नंबर दिया हुआ है, प्लीज़ हमसे संपर्क करें। और देख सकते हो ये मिट्टू। तो अभी के लिए चलते हैं। नमस्कार, टाटा, बाय।